નમસ્તે બાળ દોસ્તો ડી કે એજ્યુકેશન ચેનલમાં આપનું સ્વાગત છે આજે આપણે ધોરણ પાંચની સ્વ અધ્યન પોતીના ભાગ બેમાં હિન્દી વિષયમાં પાઠ ત્રણ મુન્ના રાહીનું સોલ્યુશન જોઈશું તો ચાલો સોલ્યુશન જોઈએ પ્રશ્ન એક સહી વિકલ્પ ચોન કર ખાલી બોક્સ મેં कराने निशानी कीजिए तो नन्ना मुन्ना राही कौन है तो जवाब बाल सैनी बीजू है नन्ना मुन्ना राही मंजिल से पहले क्या नहीं लेगा तो जवाब सांस त्रीजों हरे हरे खेत लहराएंगे तो जवाब आपसे धूप में पसीना बहाने से चौथो आँखों का तारा मुहावरे का अर्थ नहीं होगा तो बहुत प्यारा सबको क्या सिखाना है तो जवाब आपसे प्रेम पूर्ण व्यवहार छठो नन्ना मुन्ना राही रास्ते पर कैसे चलेगा तो जवाब अवसे निडर हो के नन्ना मुन्ना राही हो का साहित्य स्वरूप है कविता आठवा नन्ना मुन्ना राही बड़ा होकर किसका सहारा बनेगा तो जवाब अवसे देश का सहारा नन्ना मुन्ना राही क्या ऊंचा रखेगा तो जवाब नन्ना मुन्ना राही दुनिया पर क्या गिरने नहीं देगा तो जवाब आपसे अभी प्रश्न बे निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए पहलो दुनिया की आंखों का तारा बनने के लिए आप क्या करेंगे तो जवाब दुनिया की आंखों का तारा बनने के लिए मैं अच्छा काम करूंगा, सभी से प्यार से पेश आऊंगा, ईमानदारी से रहूंगा और अपने देश का नाम रोशन करूंगा। सबको प्यार का चलन सिखाना क्या ज़रूरी है को सबको प्यार का चलन सिखाना इसलिए जरूरी है कि दुनिया में शांति और भाईचारा बना रहे लोग एक दूसरे से नफरत न करें और सभी मिलजुल कर रहे त्रीज तिरंगा ऊंचा रखने से आप क्या समझते हैं तिरंगा ऊंचा रखने से मेरा मतलब है कि हमें अपने देश का सम्मान करना चाहिए उसके गौरव की को बनाए रखना चाहिए और ऐसा कोई काम नहीं करना चाहिए जिससे देश का नाम नीचा हो धूप में पसीना बहाने का अर्थ स्पष्ट कीजिए तो जवाब धूप में पसीना बहाने से खेत में फसल अच्छी होगी और खेत हरे भरे हो जाएंगे प्रश्न त्र निम्नलिखित भावार्थ की पंक्तियों कविता में से ढूंढ कर लिखिए पहली धरती पर पापी लोग जन्म नहीं ले पाएंगे तो जवाब धरती पे पापी न पाएंगे जन्म बीजे हमेशा तिरंगा ऊंचा ही रखूंगा रखूंगा ऊंचा तिरंगा हरदम त्रीजो सभी लोगों को प्यार का व्यवहार सिखाऊंगा, सबको सिखाऊंगा मैं प्यार का चलन चौथों भले ही मुझे मर मर के जीना ही क्यों न पड़े तो चाहे मुझे जीना पड़े मर मर के पाँचवा मैं अपना कदम आगे ही बढ़ाता रहूँगा आगे ही आगे बढ़ाऊँगा कदम प्रश्न चार प्रश्नों के उत्तर लिखिए पहनों आप हाँ देश की सेवा के लिए क्या करेंगे तो जवाब मैं देश की सेवा के लिए ईमानदारी से अपना काम करूंगा समाज में शांति और सुख बनाए रखने में मदद करूंगा और अपने कर्तव्यों का पालन करूंगा बीजो सैनिक की तरह कौन कौन देश की सेवा करते हैं कैसे डॉक्टर और नर्स ये मरीजों का इलाज करते हैं शिक्षक ये बच्चे को शिक्षित करके उन्हें भविष्य के लिए तैयार करते हैं किसान ये भोजन उगाकर देश का साथ सुरक्षा सुनिश्चित करते हैं पुलिसकर्मी ये कानून और व्यवस्था बनाए रखकर वैज्ञानिक और इंजीनियर नए आविष्कार और तकनीक विकसित करके देश की सेवा करते हैं अभी जो प्रश्न जब राष्ट्र ध्वज किन किन अवसरों पर फहराया जाता है क्यों तो जवाब राष्ट्र ध्वज मुख्य रूप से राष्ट्रीय पर्वों जैसे स्वतंत्रता दिवस और गणतंत्र दिवस पर पहराया जाता है इसे पहराने का कारण देश के गौरव एकता और स्वतंत्रता का प्रतीक है और यह देशभक्ति की भावना को जागृत करता है चौथों तिरंगे के बीच में अशोक चक्र क्यों रखा गया है तिरंगे के बीच में अशोक चक्र धर्म चक्र का प्रतीक है जो शांति और सत्य को दर्शाता है यह सम्राट अशोक के दम धर्म चक्र से लिया गया है और निरंतर प्रगति और विकास का भी प्रतीक है तिरंगे की शान बढ़ाने के लिए आप क्या करेंगे तिरंगे की शान बढ़ाने के लिए मैं देश के प्रति अपने कर्तव्यों का पालन करूंगा, ईमानदारी से काम करूंगा, देश की प्रगति में योगदान दूंगा और राष्ट्रीय प्रतीकों का सम्मान करूंगा। प्रश्न पाँच नन्हा मुन्ना रायु कविता में दिए गए चित्र का वर्णन पाँच सात वाक्यों में लिखिए तो नन्हा मुन्ना रायु कविता में एक बच्चे का चित्र दिया गया है जो देशभक्ति की भावनाएं से औत है वह हाथ में तिरंगा लिए हुए है और देश की सेवा करने का संकल्प ले रहा है यह चित्र बच्चों में देश प्रेम और राष्ट्रभक्ति की भावना को प्रेरित करता है प्रश्न छ निम्नलिखित पात्र देश की सेवा कैसे करते हैं लिखिए तो किसान किसान अन्न उगाकर कर देश की खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित करते हैं जिसमें सभी को भोजन मिलता है और देश का आत्मविश्वास बढ़ता है शिक्षक शिक्षक बच्चों को शिक्षित कर देश का भविष्य संवारते हैं उन्हें ज्ञान और कौशल प्रदान करते हैं जिससे वे अच्छे नागरिक बन सके और देश के विकास में योगदान दें पुलिस पुलिस कानून सुरक्षा व्यवस्था बनाए रखकर अपराधों को रोककर और नागरिकों की सुरक्षा सुनिश्चित कर देश की सेवा करते हैं डॉक्टर डॉक्टर लोगों का इलाज कर बीमारियों से बचा कर और स्वास्थ्य सेवाएं प्रदान कर देश के नागरिकों को, को स्वच्छ रखते हैं जिससे वे देश को विकास में भाग ले सकें प्रश्न सात उचित शब्द चुनकर वाक्य पूर्ण कीजिए तो नीरव दौड़ जवाब आपसे रहा है खाली जगह किताबों में से अपनी आपकी कौन सी है? तो से खाली जगह तो खाली जगह पढ़ते आपको क्या पसंद है प्रश्न आठ की शब्दों का विलोम शब्द कविता में से ढूंढकर उदाहरण के अनुसार वाक्य प्रयोग कीजिए तो प्यार तो नफरत सब अपनी माँ से प्यार करते हैं नफरत करना अच्छी बात नहीं है कहीं पीछे निडर तो डर पो वाक्य प्रयोग तो सैनिक निडर होते हैं बीजो वाक्य डरपोक लोग सच बोलने से डरते हैं बीजो मरना तो जीना सभी को एक दिन मरना है हमें खुशी से जीना चाहिए छोटा तो बड़ा यह घर बहुत छोटा है मेरा भाई मुझसे बड़ा है चौथो बेसहारा तो सहारा हमें भी सहारा लोगों की मदद करनी चाहिए उसने मुझे मुश्किल समय में सहारा दिया पाँचवा शांति तो अश, अशांति तो शांति युद्ध से अशांति फैलती है शांति वाक्य हमें जीवन में शांति बनाए रखनी चाहिए प्रश्न नौ पर्याय शब्द का मिलन करके उदाहरण के अनुसार वाक्य प्रयोग कीजिए तो वर्तन माटे देश, जे आपने आपेलो देश દુનિયા માટે થશે બીજું છે દુનિયા તો એના માટે આવશે જગત ત્રીજું છે પ્યાર તો સ્નેહ ચોથું છે કદમ તો પેર પાંચમું છે હરદમ તો હંમેશા અને છઠ્ઠું છે આંખ તો નયન હવે એના વાક્ય પહેલું વતન તો દેશ सबको अपना वतन अच्छा लगता है अमेरिका एक देश है तो रीते पहलू वाक्य से दुनिया तो जगत तो वाक्य ये दुनिया बहुत बड़ी है सारा जगत अच्छा है बीजू प्यार तो स्नेह हमें सबसे प्यार करना चाहिए गाय अपने बच्चों से स्नेह करती है कदम तो पैर उसके कदम आगे बढ़ गए हाथी के पैर बड़े होते हैं चौथों हरदम तो हमेशा हमें हरदम सच बोलना चाहिए हमें हमेशा साला से जाना चाहिए साला में जाना चाहिए आँख तो नयन उसकी आँखें बहुत सुंदर है હમે નયન સે દુનિયા દેખતે હે હમ નયન સે દુનિયા દેખતે હૈ પ્રશ્ન દસ માતૃભાષામાં અનુવાદ કીજે પહેલો બચ્ચે કે હાથ મેં તિરંગા હૈ તો બાળકના હાથમાં રાષ્ટ્રધ્વજ છે બીજું ધરતી પર બારિશ ગીર રહી હૈ તો ધરતી પર વરસાદ પડી રહ્યો છે ત્રીજો મોજે મેરા દેશ બહુ જ પ્યારા હૈ મને મારો દેશ ખૂબ જ વાલો છે ચોથો શિક્ષ સૈનિક દોડ રહ્યા હૈ તો સૈનિક દોડી રહ્યો છે પાંચમો આકાશ મેં ધૂપ નીકળી હૈ તો આકાશમાં તડકો નીકળ્યો છે हमें राष्ट्रीय पर्व मनाना चाहिए या नहीं क्यों अपने राय दीजिए हाँ हमें राष्ट्रीय पर्व मनाना चाहिए राष्ट्रीय पर्व जैसे स्वतंत्रता दिवस गणतंत्र दिवस और गांधी जयंती हमें अपने देश के इतिहास बलिदानों और मूल्यों की याद दिलाते हैं यह पर्व राष्ट्रीय एकता और अखंडता की को बढ़ावा देते हैं और हमें अपने साझा साझा विरासत का जश्न मनाने का अवसर प्रदान करते हैं इन पर्वों को मनाकर हम अपने स्वतंत्रता सेनानियों और निर्माताओं की श्रद्धांजलि देते हैं और आने वाली पीढ़ियों को देशभक्ति और राष्ट्रीय गौरवता की भावना से प्रेरित करते हैं बार दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर करजो नमस्ते